करती धुआं उड़ाती, वह देखो यह रेल है आती। इस तरह से हमारी भारतीय रेलों के बारे में आज हम कुछ बताएंगे। उसके पहले हम बताएंगे कि एक रेल ऐसी थी जो छोटी लाइन की हुआ करती थी, कम गेज की उसकी पटरियां होती थी, छुक छुक करते हुए। पहले भाप से चलती थी, कोयले से चलती थी, उसका समय समाप्त हुआ। अब छोटी लाइनें शायद ही कहीं आपको देखने के लिए मिल जाए। हम जहाँ खड़े हैं यह छोटी लाइन की ट्रेन है, कई वर्षों से खड़ी है और इसकी यह पटरियाँ हैं जिस पटरियों पर खड़ी की गई है और यह इसकी बोगियाँ हैं। इसमें भी वैसे ही स्लीपर हुआ करता था, वातानुकूलित बोगियाँ भी होती थी, लेकिन जगह कम होती थी, उतने लोग बैठ नहीं पाते थे, उतनी तेज़ी से चलती भी नहीं थी। हम इस समय हैं मऊ जनपद के इंदारा जंक्शन पर। इंदारा जंक्शन है यह गोरखपुर वाराणसी के मध्य, मऊ इसके बाद मऊ जंक्शन पड़ता है। चलिए हम छोटी लाइनों को दिखाते हैं। यह है छोटी लाइन। बताते चलें, आप इस बात से भिज्ञ हैं कि 1853 में पहली बार ट्रेन चलाई गई। एक बार भौतिक स्थिति इसकी देख लीजिए। 1853 में 33 किलोमीटर चलाई गई हमारी ट्रेन। यह मुंबई से ठाणे के बीच लगभग 57 मिनट में इसकी यात्रा पूरी की गई थी। जो इंजन थे, कई इंजन उस प्रकार उस समय थे जिसका नाम था साहिब, सुल्तान और इस तरह के नाम रखे गए थे। चलिए एक बार आप इस पटरी को देख लीजिए। पटरी कुछ दिन में उखाड़ दी जाएगी और ये अतीत के पक्ष बन जाएंगे। ट्रेन की तरफ हम बोगी की तरफ आपको दिखाएंगे तो लिखा है इंदारा जंक्शन से दोहरी घाट। दोहरी घाट से इंदारा जंक्शन तक यह ट्रेन चलाई जाती थी और अब यह बंद कर दी गई है। मैं नहीं जानता कि देश में अभी भी कुछ ट्रेनें चल रही हैं, कुछ हैं अभी, कुछ जगह जाके देखना भी है। बहराइच में अभी हमारे कुछ मित्रों ने बताया है और जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं उनसे भी चाहूँगा कि वह बताएं कि अभी इस प्रकार छोटी लाइन की ट्रेनें कहाँ से कहाँ तक चल रही हैं। आप इस बात से अवगत हैं कि पहली बार मुंबई से ठाणे के बीच ट्रेन चली थी। कोलकाता भी इस मामले में सबसे आगे है। हावड़ा से भी ट्रेनें चलाई गई थी उसके बाद। इसे आप देख रहे हैं, यह छोटी सी ट्रेन, इसको यूँ समझ सकते हैं कि यह ट्रेन बस जैसा था, बाद में चलाई गई और छुक छुक करती हुई। हमने ऐसी ट्रेनों को देखा भी है, उसमें यात्रा भी किया है। बहुत से जो हमारे बच्चे होंगे कम उम्र के, वो अब नहीं जान पाएंगे कि इस तरह की ट्रेनें भी हुआ करती थी क्या, क्योंकि उन्होंने देखा नहीं। अब एक पटरी आपने वहाँ देखा और उसके डबल पटरी यह है। जाहिर सी बात है कि उसकी चौड़ाई भी उसके दूने होगी। कोई ट्रेन नहीं आ रही है और यद्यपि इस तरह से क्रॉस नहीं किया जा सकता, लेकिन हमने थोड़ा सा उल्लंघन किया है। इसके लिए हम अपने तमाम दर्शकों से क्षमा प्रार्थी हैं। यह है इंदारा रेलवे स्टेशन या जंक्शन है। यहाँ तमाम यात्री ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं और यहाँ काफ़ी अभी इधर पीपल है, कुछ ऐसे वृक्ष हैं। आप छोटी लाइन पर यात्रा किए थे कभी? नहीं। अरे क्या बात कर रहे हैं। अरे छोटी लाइन जो पहले वो वाली ट्रेन चलती थी, कभी यात्रा नहीं किए हैं? कहाँ है, हम मऊ तक तो गए। तब हम तो वही कह रहे थे, आप नाम हंसा दिए एकदम से। नहीं, बहुत पहले जब हाँ, छोटे थे तो एक बार गए थे। हाँ। छुक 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 हाँ, कैसे चलती थी? कोयले से चलती थी। ऐसे लोग लिए रहते थे, कोयला उसमें डालते थे और चलती थी। बड़ा कठिनाई थी चालकों के लिए, ड्राइवर के लिए। अब डीजल वाली ट्रेन उसके बाद आई और फिर अब इलेक्ट्रिक ट्रेनें हैं। यद्यपि कि अभी इलेक्ट्रिक नहीं हुआ है यहाँ, आप देख रहे हैं इधर डीजल वाली ट्रेनें ही आती हैं। क्यों ऐसा कर रही हो? क्या करी घर का ही? बच्चे हैं, कुछ भीख मांग करके जीवन यापन करते हैं, तो उनके बच्चे हैं, टोका टाकी करते रहने की ज़रूरत है। आप कभी किए हैं छोटी लाइन पर यात्रा? अरे गजब, कहाँ से कहाँ तक? अरे इधर इस लाइन पर जाती थी, दोहरी घाट वाली पर। अच्छा, दोहरी घाट वाली पर। हाँ, अच्छा लगता था। अच्छा। तो इसमें किए हैं जो यह दिख रही है अथवा दूसरे में? मैं इससे कोपागंज तक यात्रा इससे अच्छा, किए हैं। यह कितने साल से बंद हो गई है? अब इधर तो काफ़ी दिनों से मैं आना जाना नहीं कर रहा था, लेकिन इधर लग रहा है देखने से ही कि सालों से बंद है। सालों से बंद है। कितनी खूबसूरत हमारी यात्रा हुआ करती थी। अब ऐसे इंजन कहीं कहीं लगा दिए गए हैं और म्यूजियम के पक्ष बन करके रह गए हैं। तो आज हमारा इस तरफ आना हुआ था
और छोटी लाइन एक बार यात्रा हमने भी किया था। छोटी लाइन से हमने यात्रा बहुत किया है अपने जीवन में, बाल्यकाल बचपन में किया है। हमारे समय में ही जो गाजीपुर वाली है, जो गाजीपुर वाराणसी वाली, जो हावड़ा को भी जोड़ता है, उधर पटना को भी जाता है उस तरफ, तो उससे भी गुवाहाटी को जाता है। उस पर भी हमारे समय में ही, अभी बहुत पहले नहीं, जल्दी ही हुआ था। देखते हैं कोई पानी वानी है कि नहीं। आप भी यात्रा किए हैं कभी इससे? बहुत बार किए हैं। अच्छा, गजब। चलिए, तो यहाँ से इसी ट्रेन से यात्रा किए हैं? इससे भी किए हैं। और कहाँ? कोयले वाले आते थे ट्रेन, अच्छा। तो बनारस जाते थे, तो बनारस लेकिन आप जाते देखने में लग नहीं रहे कितने पुराने हैं। कितनी साल आपकी उम्र होगी? थे। इस समय 40 वर्ष है। 40 से अधिक होगी आपकी? नहीं, हाँ, थोड़ा बढ़ा के बताइए। आइए देखते हैं यहाँ मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या है। पानी लग रहा है, आ रहा है। प्यास समय भी लगी है। देखते हैं पानी पीने लायक होगा थोड़ा सा। ये है पीने का पानी, इतना नीचे है कि बाटल तो इसमें लग नहीं पाएगा। एकदम जर्जर हो गया है। अच्छा, ब्रिज जर्जर हो गया है। जर्जर हो गया है, माने किसी काम लायक नहीं है। दोनों तरफ गेट लग गया है, आना जाना एकदम बंद। अच्छा, बंद है। एकदम बंद है। देखिए, बता रहे हैं जो ब्रिज है लोगों की, यात्रियों के आने जाने के लिए, वो काफ़ी दिनों से बंद कर दिया गया है, जर्जर हो गया है। तो उसे ठीक कराने की आवश्यकता है। मैं इसके डीआरएम और रेलवे मंत्रालय को पूरा मामला संदर्भित करता हूं। और यहाँ कोई हैंडपम्प भी दिख नहीं रहा है। पानी की आपूर्ति होनी चाहिए। पानी अच्छा भी नहीं है, वहाँ बाटल लगा के पिया नहीं जा सकता। उजली ऐसे भी हम नहीं पी सकते। यह है यहाँ का रेलवे सुरक्षा बल, बैरक है इंदिरा जंक्शन का, उसे भी हमने दिखाया। और अपने तमाम साथियों को यह ट्रेन, पुरानी ट्रेन भी दिखाया, जिसका अवसान अब हो गया है। अब ऐसी ट्रेनें हमें नहीं दिखेंगी। और हम अपने बच्चों को बताएंगे कि ऐसे ट्रेनें हुआ करती थी, भाप से चलती थी, कोयला डालते थे उसमें, और बड़ी तकलीफ़ होती थी। द्रुतगामी ट्रेनें भी नहीं थी और बड़ा कष्टप्रद था। धन्यवाद। आप सभी को अच्छा लगा होगा।